गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ डोमेस्टिक एनिमल। डोमेस्टिक एनिमल होते हैं जिनको हम घर पर पालते हैं, पालतू पशु। आओ राइट और लर्न करते हैं दोनों। COW काऊ, काऊ मीन्स गाय। DOG डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली। DONKEY डोंकी, डोंकी मीन्स गधा। MONKEY मंकी, मंकी मीन्स बंदर। BUFFALO बफेलो, बफेलो मीन्स भैंस। MULE म्यूल, खच्चर। ELEPHANT एलिफेंट, एलिफेंट हाथी। OX ओक्स मीन्स बैल। GOAT गोट, गोट मीन्स बकरी। SHEEP शिप, शिप मीन्स भेड़। CAMEL कैमल, कैमल मीन्स ऊँट। HORSE हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। RABBIT रैबिट, रैबिट मीन्स खरगोश। PIG पिग, पिग मीन्स सुअर। ये थे हमारे 15 डोमेस्टिक एनिमल।